अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ये देखिए, पर इसका नाम क्या है मुझे नहीं मालूम, पर देखने में तो बहुत प्यारा है। आप लोगों को पता हो तो आप लोग ज़रूर बताएं इसका नाम क्या है। और ये अपने केज में एक या दो लोग ही हैं, और दूसरी चिड़िया को देखने के लिए हमें दूसरे केज में जाना पड़ेगा। देखो एक इधर ही बैठा है। तो दूसरी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और अच्छी हो तो लाइक भी कर दें। बाय बाय।